remains a key figure, a go-getter right from the start. Bose decided to chart his own path towards India's independence in spite of knowing how hard it was going to be. Also affectionately known as Netaji, he became a part of the Indian struggle for independence when he joined the civil disobedience movement that was being led by Mahatma Gandhi. और प्रधानमंत्री मोदी ने ये आजाद हिंद फौज की टोपी पहनी है INA, जिसका नाम 8 जुलाई को नेताजी ने सलामी ली थी 1943 में और बाद में इसका नाम आजाद हिंद फौज रख दिया था उन्होंने उसी दिन दिल्ली चलो का नारा भी दिया था Today, when the Prime Minister hoists the tricolour here, from this point onwards towards the sea, visible from distances of far, will be the Indian tricolour. Gentle breeze coming in from the waters. The Bay of Bengal, bordered by the Indian Ocean, all sending their cool blessings as picking up with the wind, a tricolour rises higher and higher. भारत के गौरव में एक और अध्याय जुड़ता हुआ पचहत्तर बरस पहले यहां नेताजी ने तिरंगा फहराया था और जय हिंद का नारा भी नेताजी ने ही दिया था A proud moment today for each and every one of us. May our flights be higher, may our aspirations be higher, and may we rise to the occasion and be worthy of it. धीरे धीरे ऊपर पढ़ता हुआ तिरंगा भारत के भारत की शान भारत के गौरव की तरह इट वॉज ट्रूली अ प्राउड मोमेंट इन 1943 फॉर द फर्स्ट टाइम ऑन फ्री इंडियन सोइल व्हेन द ट्राइकलर वॉज रेज्ड एंड व्हेन वी गिव अ लॉट ऑफ क्रेडिट टुडे टू नेताजी सुभाष चंद्र बोस एंड द INA फॉर दैट It was under his dynamic leadership that such a proud moment happened. And today, another proud moment. India is a stable democracy today, free, independent, and on the go. Thank you.
एक यादगार अवसर इतिहास में दर्ज होता हुआ 150 फीट ऊंचा तिरंगा प्रधानमंत्री मोदी ने फहरा दिया है यहां पोर्ट ब्लेयर में। In fact, it's such a special moment and such a proud moment that it's a perfect picture opportunity. As you can see, untouched beauty, beautiful simplicity. The Andaman and Nicobar Islands, actually a very, very special part of India. यह स्मारक जो भारत की 14 मुख्य भाषाओं में अंकित है उन वीरों की वीर गाथा को सदैव हमें याद दिलाता रहेगा। So at South Point, this is a newly constructed kind of a memento for memories. उन तमाम अनाम वीरों के नाम हम सभी के लिए प्रेरणादायक उनका सकारात्मक प्रणाम नमन जिन्होंने देश को मजबूत करने में देश की आजादी के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया। The Prime Minister donning the INA cap, of course, as a mark of respect to the dynamic leadership of Netaji Subhas Chandra Bose. Because the INA was a model of diversity by region, ethnicity, religion, and even gender. The day seems to set a little early in this part of the country. So this actually is right now what you're seeing is the sun ready on its way to set and go to the other part of the world. शाम धीरे धीरे ढलने लगी है। इस क्षेत्र में देश के पश्चिमी हिस्से के मुकाबले दिन जल्दी ढलता है और आज के अवसर पर याद आता है नेताजी का बैंकॉक से 2 अक्टूबर 1943 को जो उन्होंने भाषण दिया था उसकी कई बातें आज और आज के संदर्भ में कितनी प्रासंगिक है। उनके भाषण का एक अंश है, वो एक कहते हैं, हमारे लिए ये खुशी और गर्व की बात है कि आजाद हिंद फौज के रूप में भारत की मुक्ति सेना बन गई है और उसके सैनिकों की संख्या लगातार बढ़ रही है। हमें एक नई फौज तैयार करनी है जो लड़ रही फौज को कुमुक पहुंचा सके। आजादी का अंतिम संघर्ष लंबा और मुश्किल होगा और हमें तब तक लड़ते ही रहना होगा जब तक कि भारत पर कब्जा रखने वाले सभी अंग्रेजों को हम कारागृह या निकाल बाहर न कर दें। मैं आपको आगाह कर देना चाहता हूं कि मुक्ति सेना के भारत की भूमि पर पदार्पण के बाद कम से कम 12 महीनों या हो सकता है इससे भी अधिक समय पूरे भारत को अंग्रेजी जुए से मुक्त करने में लगे। लंबे और कठोर संघर्ष के लिए हमें कमर कसकर तैयार हो जाना चाहिए। ये नेताजी के शब्द थे। टाइम हैज अ टेंडेंसी टू ब्लर मेमोरीज। मेमोरियल्स हाउएवर आर एन अटेम्प्ट टू इंश्योर दैट हिस्ट्री एंड हिस्टोरिकल इवेंट्स रिमेन अलाइव एंड मीनिंगफुल in current contexts. And this celebration over here at Port Blair, exactly that, to make history more contextual so that history does not remain trapped in the pages of any book or be limited to certain dates in our minds, but history to be alive, living,
breathing with each and every one of us, because it set the context for our today, and what's happening today will set the context for our tomorrow. बिल्कुल, और इतिहास लोगों से किताबों तक पहुंचता है और फिर किताबों से तस्वीरों से वापस समाज में आता है. आज वही हम सब देख रहे हैं, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के वीरों को किस तरह से काला पानी की सजा पर लाया जाता था, उन पर अत्याचार होते थे और ये काम वर्षों चलता रहा. उसके बाद जब देश आजाद हुआ तब ये एहसास और ये बात हम सब के मन में लगातार रहना बहुत जरूरी है कि ये आजादी यूं ही नहीं आई है, ये आजादी चलकर नहीं आई है. इस आजादी को पाने के लिए बहुत त्याग किया गया है, बहुत बलिदान दिए गए हैं. To be able to understand, live and celebrate freedom every day, one has to have heads held up high but feet firmly planted on the ground. And that's what context and history does. Showing a future but grounding us solidly in what made us what we are today. Prime Minister Narendra Modi arriving at one of the points in the Marina Park, paying floral tributes to the statue of Netaji Subhas Chandra Bose. मरीना पार्क में नेताजी को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के बाद यहां परमवीर चक्र विजेताओं की ये दीर्घा है. In fact, this is the most beautiful park in Port Blair, Andaman. As you can see, it has a beautiful sea view. And one of the primary purposes of this park, which is called the Marina Park, is to educate people about the marine ecosystem. Dusk now making its presence felt here. And everybody who comes to Port Blair echoes this. I love Port Blair, and why not? समुद्री तट और हरियाली, यही तो खासियत है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की.
When we talk of the islands, we know that more than 500 different sized islands have come together to form this unique union territory. And another factor that makes these islands stand out from other homogeneous population groups is its incredible diversity in terms of its population, culture and way of life. There is, of course, palpable excitement here for the celebrations of Tiranga 75, and people from across the islands have come here to the Netaji Stadium, which is the next stop of the Prime Minister, to hear him speak and interact with the audience. Marina Park se Pradhan Mantri prasthan kar rahe Netaji Stadium ke liye, jahan द्वीपवासी उनका उत्सुकता से इंतजार कर रहे हैं. उनके लिए बड़ा ही खास दिन है. प्रधानमंत्री आज के इस ऐतिहासिक अवसर पर उनके साथ हैं और उनको सुनने के लिए वो उत्सुक भी हैं. पोर्ट ब्लेयर के दृश्यों में आज से ये एक खूबसूरत दृश्य हमारा तिरंगा यहां शान से लहराता हुआ. प्रधानमंत्री का काफिला नेताजी स्टेडियम की ओर बढ़ता हुआ. एनिवर्सरीज कम एवरी ईयर, बट सम ईयर्स आर स्पेशल एंड सम एनिवर्सरीज आर स्पेशल. एंड ऑफ कोर्स व्हेन समथिंग इज स्पेशल, वी ऑल नीड टू कम टुगेदर कलेक्टिवली टू सेलिब्रेट दैट स्पेशल क्वालिटी. एंड दिस इज अ गैदरिंग एट द स्टेडियम. अपार जनसमूह बहुत उत्सुक क्योंकि मौका बड़ा ही खास है उनके लिए. आज का ये समारोह विशेष होता हुआ 75 साल पहले नेताजी ने यहां तिरंगा फहराया और उसके बाद हर वर्ष यहां कार्यक्रम आयोजित किया जाता है, लेकिन आज का अवसर बहुत विशेष होता हुआ क्योंकि आज प्रधानमंत्री यहां पर मौजूद हैं. That's right, color, culture, curiosity writ large, a lovely mix of people from across have come here. The sun, of course, has gone down, so the air much cooler. They've been sitting here since the sun was quite high up in the sky, so actually they're really looking forward to the evening now. कोई भी ऐसा खास मौका हो, द्वीपवासी उसके लिए बहुत ही उत्सुक रहते हैं और यहां नेताजी स्टेडियम पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का आगमन. मार्किंग द कल्मिनेशन ऑफ द सेलिब्रेशंस टुडे, Prime Minister Narendra Modi has arrived at the Netaji Stadium to address the gathering, and you can hear the crowd responding to his presence. पर संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री मनोज सिन्हा भी मौजूद हैं. The Andaman and Nicobar Islands, by virtue of their location, depend a lot on connectivity, whether it's whether it's by air or whether it's information technology
or whether it's internet connectivity. And one of the main endeavors of all governments that have come, and particularly this one here, which is at present ensuring that connectivity is given to the people. And for that, technology is foregrounded. The Prime Minister being introduced to some new measures being taken to ensure that people here are connected to the mainland in more ways than one. Connectivity, Sanchar, इस दिशा में क्या-क्या नए प्रयास होंगे, उत्सुक हैं सभी जानने के लिए, और जैसा कि आशा है, आज एक विशेष स्मृति डाक टिकट और सिक्का भी जारी किया जाएगा माननीय प्रधानमंत्री द्वारा। ये पूरा क्षेत्र स्वतंत्रता संग्राम की आत्मा तो है ही, ये पर्यटन का भी बहुत बड़ा आकर्षण केंद्र है। And if you look at the requirements of the island, one of them is of course the generation of power. And because it is surrounded by water, in fact most of them, inaccessible often other than by sea, ensuring that eco-friendly power measures alternate sources of energy which are green and environment friendly are established here so that the islands become self-sufficient. The Prime Minister taking a keen interest in all these measures and all these endeavors. आने वाले वर्षों में यहाँ ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों का भंडार किस तरह से बढ़ाया जा सकता है, क्या नया किया जा सकता है, जिसमें सौर ऊर्जा की बात हो या उसके अलावा और नई तकनीकी का इस्तेमाल हो, इन तमाम चीज़ों पर, इन तमाम बातों पर नई दिशा, नई पहल। और यहाँ प्रधानमंत्री का आगमन, जनसमूह में ज़बरदस्त उत्साह। स्वागत है माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का इस पावन धरती पर। मंच पर स्वागत है माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय केंद्रीय संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार तथा रेल राज्य मंत्री श्री मनोज सिन्हा, माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर अंडमान निकोबार आइलैंड्स एडमिरल डीके जोशी तथा मंच पर विराजमान सभी गणमान्य सम्माननीय महानुभावों मेहमानों का हम हृदय से स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। जहाँ जहाँ भी चौक चबूतर मित्राएँ बनदार हैं, जहाँ जहाँ भी चौक चबूतर मित्राएँ बनदार हैं, उन्हें सजाना वो है सारे भारत हिंदुस्तान के शौर्य संकल्प और बलिदान की इस धरती को, इस तीर्थ भूमि को प्रणाम। स्वतंत्रता सेनानी बलिदानियों के सपनों का भारत बनाने वाले माननीय प्रधानमंत्री जी आज विकास की सौगातें इस पावन धरती को अर्पित करने पधारे हैं। 75 साल पहले का वो गर्व, वो याद ताजा करने वाले अनंत देशभक्त माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत करने के लिए हमारा निवेदन है माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर एडमिरल डीके जोशी से कि कृपया माननीय प्रधानमंत्री जी को मेमेंटो क्रिएट करें। यह है अंडमान निकोबार आइलैंड्स का नक्शा, यहाँ की खास लकड़ी पडॉक तथा समुद्री सीप से बना है, साथ में नेताजी और आजाद हिंद फौज के सेनानी हैं। अंडमान निकोबार आइलैंड का नक्शा अपने आप में समाये
नेताजी और आजाद हिंद फौज के जज्बे को। और अब हम आग्रह करते हैं माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर से ही कि कृपया माननीय श्री मनोज सिन्हा को मेमेंटो प्रदान करें। और अब बीजेपी अंडमान निकोबार की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री जी को अपनी भावना अर्पित कर रहे हैं श्री एल मूर्ति, श्री अजय बैरागी, प्रकाश अधिकारी, संजय कुमार सिंह, शीला सिंह, आर विमोद। अंडमान निकोबार बीजेपी अपनी तरफ से अभिनंदन, पूर्ण भावनाओं को समेटे इन पुष्पों की खुशबू में, उनके रंगों में। और अब माननीय श्री मनोज सिन्हा का स्वागत करेंगे श्री मोहन हलदर, बी के विनोद, के रामदास, बेबी मैथ्यूज फूलों से। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जिस तिरंगे को नेताजी ने बड़ी शान से, गर्व से, साहस से फहराया था, उसी तिरंगे की शान माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रखर नेतृत्व में आज आसमान को छू रही है भारतवासियों। अब हमारा आग्रह है माननीय सांसद श्री विष्णु पदरे से कि कृपया स्वागत संबोधन के लिए पधारें। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अंडमान निकोबार का लेफ्टिनेंट गवर्नर जोशी, पार्टी जी, म्युनिसिपल काउंसिल के चेयरपर्सन अनुसुईया देवी जी, मिडिल नॉर्थ का अध्यक्ष भाई श्रीनिवासन जी, अध्यक्ष साउथ अंडमान मंडल भाई, उपस्थित भाई और बंधु, पिछले चार साल में बस साढ़े चार साल में जो काम अंडमान निकोबार में प्रगति हुआ, गति हुआ, पैसा मिला, विकास मिला, लोग को, गरीब लोग को आमदनी बढ़ा, बेसिक नीड्स करीब करीब बहुत कुछ काम हुआ, ऐसा काम 50-60 साल में भी नहीं हुआ। ये अंडमान निकोबार का एक तोहफा है माननीय मोदी जी का अंडमान निकोबार के लिए है। खास करके लोग कहते थे रिमोट बैकवर्ड एरिया है, दूर दराज के एरिया है। आज मोदी जी का माध्यम सुनेंगे, ऐसा अंडमान बनने वाला है दुनिया अंडमान को देखने को आएगा। लोग कहते सिंगापुर, मलेशिया आदि आदि, वो दिन दूर नहीं, आज उसका खाका रखेंगे माननीय मोदी जी, क्या तो अंडमान को मिलेगा। स्वास्थ्य में क्या होगा, शिक्षा में क्या होगा, जियो क्यों आएगा, जियो से ज्यादा क्यों होगा वेबसे केबल, वर्ल्ड टूरिज्म में क्या होगा, बिजनेस में क्या होगा, रोजगार में क्या होगा, अंडमान निकोबार क्या दुनिया का दरबार में ट्रांसशिपमेंट पोर्ट, एक पूरा पिक्चर अंडमान निकोबार को आज तोहफा में मिलेगा। और बहुत कुछ बाकी है, वो लाइन में है, पाइपलाइन में भी है। मैं आगे नहीं बढ़ाऊंगा। आज इतना बड़ा काम अंडमान धरती में हुआ, इसका आशीर्वाद श्रेय है हमारे देश के प्रधानमंत्री यशस्वी मोदी जी ने। और मोदी जी के पास अंडमान के लोग जब गए,
लोकसभा में गए, पार्लियामेंट में गए, मिलने गए, डिमांड लेके गए, उनका दरवाजा अंडमान एमपी के लिए बंद कभी नहीं था, आज भी नहीं है। कितने लोग मिल चुके, ये उनका प्यार है। आज अंडमान निकोबार का इतना विकास हुआ, स्पीड हुआ, तरक्की हुआ, फील्ड में आए, मैं उसे धन्यवाद ज्ञापन करूंगा उपराज्यपाल महोदय को। इन्होंने काफी एक्टिवली काम किया, आईडीए में गया, अंडमान को लागू करने के लिए अमल किया, और उनका टीम का चीफ सेक्रेटरी महोदय को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा, जो पूरा टीम अंडमान निकोबार को काम में लगा, डिपार्टमेंट पुलिस, कोस्ट गार्ड, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, पूरा अंडमान निकोबार का विकास के पीछे ऐसा खड़ा है, ऐसा समन्वय। बहुत साल बाद अंडमान निकोबार को एक तरक्की विकास को मिला। मैं इतना ही कहते हुए खत्म करूंगा, जय हिंद भारत माता की जय। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय सांसद। और अब हम आमंत्रित करते हैं माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह एडमिरल डी के जोशी से कि कृपया आज के इस ऐतिहासिक अवसर पर अपने विचार प्रस्तुत करें। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, माननीय संचार मंत्री श्री मनोज सिन्हा जी, माननीय सांसद श्री विष्णु पदरे जी, जिला परिषद एवं पीबीएमसी के अध्यक्ष, पीआरआई मेंबरान, विभिन्न मंत्रालय और पीएसयूज के वरिष्ठ अधिकारीगण, प्रिय द्वीपवासियों, देवियों और सज्जनों, मेरा सौभाग्य है कि द्वीपवासियों की ओर से माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत करने का मुझे अवसर मिला है। वर्ष 2005 के बाद प्रधानमंत्री स्तर की यह पहली यात्रा है जो मैं मानता हूँ कि अपने आप में ही एक संदेश है। आज ही के दिन 1943 में नेताजी ने पोर्ट ब्लेयर में पहली बार इस देश की पावन मट्टी पर तिरंगा फहराया था। मैं प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद देना चाहूंगा कि सो अवसर पर वे हमारे बीच हैं। स्वतंत्रता संग्राम में इन द्वीपों की महत्वपूर्ण भूमिका समय के साथ जनमानस के मन पटल से कुछ धूमिल सी होती प्रतीत हो रही है। 806 से अधिक द्वीपों, आइलेट्स तथा रॉक्स के सुंदर द्वीप समूह में 94% ग्रीन कवर है और केवल 6% भूमि विकास के लिए उपलब्ध है, जिसमें विश्व की सबसे पुरानी आदिम जनजातियां भी रहती हैं। सर, आपके निर्देशानुसार पुनर्गठित आइलैंड्स डेवलपमेंट एजेंसी के विभिन्न इनिशिएटिव्स विकास की गति को बढ़ाने में कैटलिस्ट साबित हुए हैं। पिछले 1.5 वर्षों में आईडीए की 4 मीटिंग्स हुई, जिनका रिव्यू स्वयं आपकी अध्यक्षता में हुआ था। संवेदनशील पर्यावरण और इकोलॉजी को ध्यान में रखते हुए इन द्वीपों के होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए आईडीए द्वारा कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आगे बढ़ाए गए हैं। इन प्रोजेक्ट्स में सबमरीन ओएफसी, 50 मेगावाट एलएनजी पावर प्लांट, लॉन्ग स्मिथ तथा एविस आइलैंड्स में पीपीपी मोड में टूरिज्म प्रोजेक्ट्स, वीर सावरकर एयरपोर्ट में नई इंटीग्रेटेड टर्मिनल बिल्डिंग, 4 बड़े जहाजों का निर्माण जैसी कई महत्वपूर्ण योजनाएं शामिल हैं। इस अंडर एक्सप्लॉयटेड इंजन ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ की स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस को पहचानते हुए विकास पर जोर देने से न केवल लोगों को रोजगार मिलेगा, बल्कि देश के इकोनॉमिक प्रोफाइल में भी नया आयाम जुड़ेगा। सर, नेटवर्क कनेक्टिविटी हमारी सबसे बड़ी चुनौती रही है, जिससे नागरिकों को असुविधा तथा गवर्नेंस और विकास परियोजनाओं में बाधा आती रही हैं। सबमरीन ओएफसी का प्रपोजल तो लगभग 1 दशक से चर्चा में था,
किंतु कॉन्ट्रैक्ट इसी साल हो पाया। मेरा मानना है कि सबसे उल्लेखनीय यह है कि एक रिजल्टेंट सिंगल वेंडर होने के बावजूद इसके आईडीए एजेंट अपॉइंट में शामिल होने से व पीएमओ तथा संचार मंत्रालय के पूर्ण सहयोग से ही यह कॉन्ट्रैक्ट हो पाया, अन्यथा यह शायद अभी भी एक प्रपोजल ही रहता। लगभग 1300 करोड़ की लागत का इन द्वीपों के इतिहास में यह सबसे बड़ा टेली कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है। इसके लिए हम सभी आपके व माननीय संचार मंत्री के आभारी हैं। सर, लॉन्ग एविस और स्मिथ आइलैंड्स में आईडीए के अंतर्गत व नीति आयोग के सहयोग से टूरिज्म प्रोजेक्ट्स के लिए आरएफक्यू अभी 6 दिन पहले ही जारी किया गया है और अगले 2-3 महीनों में ही हम इसे कॉन्ट्रैक्ट स्टेज पर लाने के लिए प्रयत्नशील हैं। अंतर्राष्ट्रीय मापदंडों जैसे गृहा, लीड तथा ग्रीन ग्लोब इत्यादि पर बने जा रहे इन प्रोजेक्ट से द्वीपों में 500 करोड़ से अधिक राशि का निवेश होगा। इन प्रोजेक्ट्स में 60% से अधिक रोजगार स्थानीय युवाओं के लिए होगा व इनके इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के अवसर भी उत्पन्न होंगे। टूरिज्म के अलावा किसी भी अन्य इंडस्ट्री के न होते भी अभी तक इन द्वीपों में एक भी स्टार रेटेड होटल नहीं था। वर्ष 2018 के अंदर ही एक 5-स्टार होटल ऑपरेशनल हो गया है। 2 5-स्टार और 1 4-स्टार प्रोजेक्ट्स के लिए आरएफक्यू अभी 24 दिसंबर को जारी होने से यहाँ की हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री का प्रोफाइल ही बदलने जा रहा है। यहाँ बिजली उत्पादन की डीजल आधारित प्राथमिकता को बदलकर हम ग्रीन एनर्जी माइग्रेशन पर विशेष ध्यान दे रहे हैं। हाल के महीनों में यहाँ 7 मेगावाट सोलार पावर प्लांट की स्थापना हुई, जो पिछले कई दशकों की पूरी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी से भी अधिक है। हम रिन्यूएबल तथा ग्रीन एनर्जी के अन्य साधनों पर भी विशेष ध्यान दे रहे हैं। दक्षिण अंडमान में 50 मेगावाट एलएनजी बेस्ड पावर प्लांट के लिए एनटीपीसी से अग्रीमेंट साइन हो चुका है। यह भारत के पूर्वी तट पर सबसे बड़ा एलएनजी पावर प्लांट होगा। मैं प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने अपने हाल के दौरे में हमारे और इंडोनेशिया के बीच खुले व्यापार संबंधों की ऐतिहासिक पहल की। इस प्रकार के व्यापारिक संबंधों के चलते न केवल मुख्य भूमि से दूर रह रहे हम द्वीपवासियों की कॉस्ट ऑफ लिविंग में कमिंग आएगी, बल्कि आर्थिक विकास का मार्ग भी प्रशस्त होगा। इन द्वीपों की स्ट्रेटेजिक ज्योग्राफिक लोकेशन और एक्ट ईस्ट सोच के तहत हमने गेटवे टू आसियान के रूप में कार्य के कई प्रस्ताव भेजे हैं। इनके चलते हमारा यह द्वीप समूह ईस्ट और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज को और पास लाने, इंडो पैसिफिक कनेक्टिविटी को बढ़ाने व बे और बंगाल रीजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में सक्षम है। हाल ही में पोर्ट मेडोज का कस्टम्स पोर्ट के तौर पर स्थापन, कंस्ट्रक्शन मटेरियल जैसे स्टोन अग्रिगात, सैंड, स्टील इत्यादि पर 0 कस्टम्स ड्यूटी, एविएशन टर्बाइन फ्यूल पर कर में रियायत इत्यादि इस दिशा में बहुत महत्वपूर्ण कदम हैं। वर्तमान में चल रहे समरीन ओएफसी, एनएचएआई प्रोजेक्ट्स की समाप्ति तथा एयरशिप कनेक्टिविटी में वृद्धि होने के साथ इन द्वीपों के विकास की गति और भी बढ़ेगी। यहाँ के टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्रीज, आईटी तथा आईटी एनेबल्ड सर्विसेज, शिपिंग, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन इत्यादि में क्रांतिकारी परिवर्तन आएगा और आईडीए के तहत यह प्रोजेक्ट्स इन द्वीपों के इतिहास में एक नया अध्याय सिद्ध होंगे। आज जब हम इस द्वीप समूह पर नेताजी द्वारा तिरंगा फहराए जाने की 75वीं वर्षगांठ मना रहे हैं, प्रशासन का यह संकल्प है कि देश के 75वें स्वतंत्रता दिवस तक न्यू इंडिया और न्यू एंडमंस के विजन को साकार करने में
कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। ब्रॉड बेस्ड इकोनॉमिक ग्रोथ पर महत्व दिया जाएगा, जिससे द्वीपों का कोई हिस्सा डेवलपमेंटल प्रोसेसेस से अछूता ना रहे और सभी नागरिकों को सुचारू एवं उत्तम पब्लिक सर्विसेज मिले। यह लक्ष्य हमने स्वयं के लिए निर्धारित किया है। अंत में मैं फिर एक बार माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि उन्होंने इस ऐतिहासिक समारोह का हिस्सा बनकर हमें कृतज्ञ किया। धन्यवाद और जय हिंद। धन्यवाद माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर अंडमान निकोबार आइलैंड्स। और अब हमारा अनुरोध है माननीय केंद्रीय संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार तथा रेल राज्य मंत्री श्री मनोज सिन्हा से कि कृपया अपने उद्गार व्यक्त करें। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर एडमिरल डी के जोशी, संसद में मेरे सहयोगी मित्र और यहाँ के लोकप्रिय सांसद श्री विष्णु पदरे, अध्यक्ष जिला परिषद दक्षिणी अंडमान संजीव कुमार मुंदाल, अध्यक्षा पोर्ट ब्लेयर नगर निगम परिषद श्रीमती अनसुईया देवी, अध्यक्ष जिला परिषद उत्तर मध्य अंडमान श्रीनिवास राव, गृह मंत्रालय सलाहकार समिति के सदस्य हमारे मित्र श्री विशाल जौली जी, यहाँ पर उपस्थित भारी संख्या में देवियों सज्जनों, भारत सरकार तथा अंडमान प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारीगण तथा मित्रों, आज यह मेरे लिए अत्यंत गर्व का विषय है कि भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी आज हम सबके बीच हैं। पिछले 4.5 वर्षों में प्रधानमंत्री जी ने केवल भारतीय राजनीति की शब्दावली को नहीं बदला है, बल्कि देश की कार्य संस्कृति को भी बदल दिया है। आज आयोजित इस भव्य समारोह में हमारे मंत्रालय द्वारा पोर्ट ब्लेयर में प्रथम ध्वजारोहण की 75वीं वर्षगांठ पर स्मारक डाक टिकटों का एक सेट का विमोचन तथा चेन्नई और अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह के बीच सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी के शिलान्यास समारोह के अवसर पर मेरे लिए यहाँ उपस्थित होना अत्यंत गौरव का विषय है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह न केवल अपने भौगोलिक परिप्रेक्ष्य के लिए जाने जाते हैं, बल्कि व्यापार और पर्यटन की अपार संभावनाएं भी समेटे हुए हैं और इसके कारण ये अत्यंत महत्वपूर्ण है। सबमरीन केबल परियोजना प्रधानमंत्री जी के डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के एक भाग के रूप में की जाने वाली हमारे मंत्रालय की एक महत्वपूर्ण पहल है। सबमरीन केबल प्रणाली वैश्विक इंटरनेट ट्रैफिक के आवागमन के लिए उपयोग में लाई जाने वाली सबसे विश्वसनीय तकनीक है। यह भारत में घरेलू कनेक्टिविटी उपलब्ध कराने वाली पहली सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारे देश में बन रही है। यह परियोजना चेन्नई जो मेनलैंड है वहां से अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के 8 द्वीपों पोर्ट ब्लेयर, हैवलॉक, लॉन्ग द्वीप, रंगत, हट बे, कमोरटा, कार निकोबार और कैम्पबेल बे से जोड़ेगी। इस प्रकार यह द्वीप समूह और मुख्य भूभाग के मध्य एक डिजिटल हाईवे उपलब्ध कराने में भारत सरकार अपनी पूरी ताकत लगा रही है। इस परियोजना से संबंधित जितने भी विनियामक अनुमतियां हैं प्राप्त कर ली गई हैं और अब यह कार्य प्रारंभ हो जाएगा। मित्रों, इस परियोजना की कुल लागत 1224 करोड़ रुपए है, जिसमें 947.3 माने मोटे तौर पर 950 करोड़ रुपया दूर संचार विभाग, यूएसएफ
सार्वभौमिक सेवा दायित्व निधि से तथा शेष 276 करोड़ रुपया अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह प्रशासन द्वारा खर्च किया जाएगा। कुल 2250 किलोमीटर लंबी यह केबल 6.46.4 टेराबाइट प्रति फाइबर पेयर के ट्रैफिक का भार उठाने में सक्षम होगी, जो आज वर्तमान द्वीप समूह से मौजूदा संचार लिंक से लगभग 4000 गुना अधिक है। और मैं समझता हूं कि भविष्य की आपकी जो भी आवश्यकताएं हैं केवल पूरी नहीं होंगी बल्कि जितना आप चाहें उतना उपयोग करें, इसका प्रबंध नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने किया है। यह परियोजना डिजिटल इंडिया और भारत नेट के लक्ष्यों को हासिल करने तथा भारत सरकार के विभिन्न ई गवर्नेंस परियोजनाओं को शुरू करने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली है। मैं उम्मीद करता हूं भारत संचार निगम लिमिटेड इस काम को करने जा रहा है और उन्होंने कहा है कि 2020 जून तक इस कार्य को संपन्न कर लेंगे। इस कार्य के संपन्न हो जाने के बाद इस पूरे द्वीप समूह में विकास की असीम संभावनाओं का द्वार आज प्रधानमंत्री जी खोलने जा रहे हैं। मुझे प्रसन्नता है कि सबमरीन केबल कनेक्टिविटी का शिलान्यास आज एक ऐसे ऐतिहासिक दिवस पर हो रहा है और इस ऐतिहासिक दिवस पर डाक विभाग द्वारा एक डाक टिकटों का जो समूह है उसका भी विमोचन सम्माननीय प्रधानमंत्री जी अभी करने वाले हैं। मित्रों, डाक टिकट किसी राष्ट्र की केवल संप्रभुता को ही बयान नहीं करते हैं बल्कि ये राष्ट्र के चित्रात्मक राजदूत हैं जो राष्ट्रीय विरासत, संस्कृति, घटनाओं और व्यक्तित्वों का चित्रण करते हैं। ये हमें गुजरे हुए विभिन्न कालों और अवधि में ले जाकर उनकी एक झलक देते हैं और उनको बयान करने की क्षमता रखते हैं। इतिहास में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व रखने वाले महत्वपूर्ण अवसरों को स्मारक डाक टिकटों के माध्यम से सम्मानित किया गया है। पोर्ट ब्लेयर में प्रथम बार भारतीय ध्वज फहराने की 75वीं वर्षगांठ एक ऐसा ही अवसर है जिस पर आज 3 डाक टिकटों का एक सेट, मिनिएचर सीट, प्रथम दिवस आवरण एवं सूचना विवरणिका प्रधानमंत्री जी द्वारा जारी की जाएगी। राष्ट्रीय स्मारक के रूप में तब्दील सेलुलर जेल भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में क्रांतिकारी देशभक्तों के उत्कृष्ट योगदान का साक्षी है। इस सेलुलर जेल में स्वतंत्रता संग्राम के कई प्रभावशाली व्यक्तियों को कैद किया गया था जिसमें वीर सावरकर, गणेश दामोदर सावरकर, बरिंद्र कुमार घोष, उल्लासकर दत्त, इंदुभूषण राय, पृथ्वी सिंह आजाद, त्रिलोक्यनाथ चतुर्वत चक्रवर्ती, महावीर सिंह आदि शामिल रहे हैं। सूची लंबी है, अनेक प्रतिष्ठित लोग शामिल हैं, मैं समय नहीं लूंगा। महत्वपूर्ण तथ्य है कि पोर्ट ब्लेयर प्रथम भारतीय क्षेत्र था जिसे साम्राज्यवादी ब्रिटिश शासन से मुक्त करवाया गया। 45-44 में जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उसी समय नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में बनी आजाद हिंद सरकार का मुख्यालय यहीं बना था। नेताजी ने आजाद हिंद सरकार के सदस्यों और अपने सहयोगियों के साथ 29-31 दिसंबर तक यहां यात्रा की थी और 30 दिसंबर 1943 को आज जो झंडा आप देख रहे हैं सम्माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिसे 75 वर्ष बाद फहराया है, ठीक 30 दिसंबर 1943 को जिमखाना ग्राउंड में भारतीयों की एक विशाल रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नेताजी ने उस झंडे को फहराया था। ध्वजारोहण के बाद नेताजी उसी दिन सेलुलर जेल गए थे, आज वह एक महान स्मारक बना है और आज पुनः प्रधानमंत्री जी ने 75 वर्ष बाद झंडे को फहरा करके इस संपूर्ण राष्ट्र का गौरव बढ़ाया है। और मैं निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करना चाहता हूं कि हम सब में राष्ट्रभक्ति की प्रेरणा भरने का जो ऐतिहासिक काम आपने किया है निश्चित रूप से हमारी पीढ़ियां सदैव कृतज्ञ रहेंगी। इन्हीं बातों के साथ मैं पुनः यह कहना चाहता हूं कि चेन्नई और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बीच सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी के शिलान्यास तथा पोर्ट ब्लेयर में प्रथम ध्वज फहराने की 75वीं वर्षगांठ पर 3 स्मारक डाक टिकटों का एक सेट जारी करने की स्वीकृति देकर प्रधानमंत्री जी ने निश्चित रूप से अल्प समय में यह स्वीकृति दी, मैं अपनी ओर से, अपने मंत्रालय की ओर से उनके प्रति हृदय से कृतज्ञता ज्ञापित करता हूं और
उम्मीद करता हूं कि आज की तारीख अंडमान के इतिहास में एक ऐतिहासिक तारीख होगी जो विकास के अनेक नए कीर्तिमान स्थापित करने में सहायक होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय। मन भाव विहल है जन जन का, जिस जगह तिरंगा लहराए, श्रद्धा से नयन तरल होवे, हर शीश नमन से झुक जाए, हर शीश नमन से झुक जाए। देशवासियों, पीछे मुड़ के देखने से स्वाधीनता संघर्ष याद आता है, तो आगे देखने से उन बलिदानियों के आशीर्वाद से भारत का सुनहरा भविष्य नजर आता है। जो माटी शहीदों के खून से सींची गई हो, वहाँ के लोगों को विकास की गरिमा सौंपने आए हैं माननीय प्रधानमंत्री जी। और अब 7 मेगावाट सोलर पावर प्लांट, सोलर विलेज तथा स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क प्रोजेक्ट यानी सोन, तीनों योजनाओं का शुभारंभ करने के लिए हमारा निवेदन है माननीय प्रधानमंत्री जी से कि कृपया रिमोट का बटन दबा कर ये शुभ कार्य करें। क्लीन और ग्रीन एनर्जी के लिए 7 मेगावाट सोलर पावर प्लांट। भारत सरकार के ऊर्जा मंत्रालय द्वारा स्वच्छ और नवीनीकृत ऊर्जा प्रोत्साहित की जा रही है। सरकार के ऊर्जा मंत्रालय द्वारा स्वच्छ और नवीनीकृत ऊर्जा प्रोत्साहित की जा रही है, इसीलिए अब और 7 मेगावाट की सौर ऊर्जा स्थापित हुई है। रूफटॉप परियोजना के रूप में ये कार्य सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन इंडिया एवं मुंद्रा सोलर प्राइवेट लिमिटेड के सहयोग से किया जा रहा है। इस योजना से प्रतिवर्ष 10 मिलियन यूनिट सोलर एनर्जी की प्राप्ति के साथ 10 करोड़ रुपए की अनुमानित बचत होगी। साथ ही प्रतिवर्ष 2700 किलोलीटर डीजल से उत्पन्न होने वाले कार्बन में भी कमी आएगी। भारत सरकार द्वारा दूर दराज के गांवों के लिए सौर ऊर्जा पर आधारित कुकिंग स्टव को प्रोत्साहित किया जा रहा है। दक्षिण अंडमान के छोलदारी गांव के सुनामी आवासों में EESL द्वारा इंडक्शन कुकिंग स्टव दिए गए हैं। 2.5 करोड़ रुपए की इस परियोजना से प्रतिवर्ष लगभग 1.2 लाख यूनिट ऊर्जा का संरक्षण होगा। कार्बन एमिशन में भी भारी कमी आएगी। भारत सरकार के डिजिटल इंडिया के लक्ष्य को पाने के लिए अंडमान व निकोबार प्रशासन ने स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क स्थापित किया है। इसके तहत 12 द्वीपों में 200 से अधिक सरकारी कार्यालयों को जोड़ा गया है। इस नेटवर्क से डेटा, वॉइस और वीडियो का संचार सुगम और तीव्र गति से होगा। इससे जन उपयोग, स्वास्थ्य, संचार एवं अन्य सरकारी सेवाओं और सुविधाओं को जनता तक आसानी से पहुँचाया जा सकेगा। ऑप्टिकल फाइबर केबल प्रोजेक्ट, गारा चर्मा अस्पताल का अपग्रेडेशन पोर्ट ब्लेयर में, पोर्ट टाउन में 50 मेगावाट LNG पावर प्लांट। माननीय प्रधानमंत्री जी, आपसे हमारा निवेदन है कि इन योजनाओं की शिलान्यास पट्टिकाओं का अनावरण करें। जी हां, प्लास्मा रीगैसिफिकेशन प्लांट। प्रकृति का अतुलनीय वरदान है ये द्वीप समूह। पोर्ट ब्ले म्युनिसिपल काउंसिल भारत सरकार के स्मार्ट सिटी प्रोग्राम के तहत प्लाज्मा रीगैसिफिकेशन प्लांट लगा रही है। ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के अत्याधुनिक उपाय के रूप में माननीय प्रधानमंत्री जी के स्वच्छ भारत अभियान को साकार करने की दिशा में एक अनूठा और महत्वाकांक्षी कदम है। इस प्लांट के द्वारा कूड़े से स्वच्छ और हरित ऊर्जा और स्वच्छ पेयजल की प्राप्ति होगी। माननीय प्रधानमंत्री जी के डिजिटल इंडिया योजना के तहत इन द्वीपों के लिए सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल को स्वीकृति प्रदान की। लगभग 1200 करोड़ रुपए की लागत से चेन्नई से पोर्ट ब्लेयर तक समुद्र में बिछने वाली इस केबल से द्वीपों में संचार की नई क्रांति आएगी। ये एक ऐतिहासिक कदम है। डेटा, वीडियो और अन्य डिजिटल माध्यमों से प्रगति एवं विकास के नए अवसर प्राप्त होंगे।
माननीय प्रधानमंत्री जी की जन जन तक स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने की दिशा में एक और कदम है पोर्ट ब्लेयर स्थित गारा चरमा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को विकसित कर जिला अस्पताल में बदलना। जिला अस्पताल चिकित्सा के तमाम आधुनिक उपकरण और सुविधाओं जैसे कि इमरजेंसी ऑपरेशन थिएटर, ट्रॉमा सेंटर, क्रिटिकल केयर वार्ड, सर्जिकल वार्ड और ब्लड बैंक आदि से युक्त होगा। भारत सरकार के 50 करोड़ से अधिक के वित्तीय अनुदान से निर्मित होने वाला यह अस्पताल नजदीकी तथा दूर दराज के लगभग 2.5 लाख नागरिकों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाएगा। स्वास्थ्य के क्षेत्र में योग, प्राकृतिक चिकित्सा, आयुर्वेद और होम्योपैथी से आज लोगों को खूब फायदा हो रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देशन से भारत सरकार ने द्वीपों के नागरिकों को ये सौगात दी है। भारतीय चिकित्सा पद्धति को बढ़ावा दिए जाने के लिए जंगली घाट के आयुष अस्पताल को 50 बिस्तरों वाले अस्पताल में विकसित किया जाएगा। देश का पहला फ्लोटिंग स्टोरेज रीगैसिफिकेशन यूनिट बेस्ड पावर प्लांट पोर्ट ब्लेयर के हॉप टाउन में एनटीपीसी द्वारा स्थापित किया जाएगा। 50 मेगावाट के एलएनजी चालित पावर प्लांट द्वीपों में डीजल आधारित विद्युत ऊर्जा को बदलेगा। माननीय प्रधानमंत्री जी के क्लीन एनर्जी क्षेत्र में देश को आगे ले जाने की ओर यह ऐतिहासिक कदम है। इससे पोर्ट ब्लेयर की जनता को अगले कई दशकों तक बिजली मिलेगी। इस प्लांट से कार्बन एमिशन में उल्लेखनीय कमी आएगी। कृपया 20 इलेक्ट्रिक कार को लोकार्पित करें रिमोट का बटन दबाकर। 20 इलेक्ट्रिक कार्स भारत सरकार द्वारा सन 2030 तक सड़क पर सभी मोटर वाहनों को विद्युत चालित किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन प्लान के तहत द्वीप प्रशासन ने इस ओर पहल की है। पुराने पेट्रोल व डीजल कारों के स्थान पर पहले चरण में 20 इलेक्ट्रिक कारों को लाया गया है। इन द्वीपों के लिए पर्यावरण के हित में ये एक उल्लेखनीय शुरुआत है। इस कदम से द्वीपों में क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी के उपयोग के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। और आप सभी को बहुत बहुत बधाई। कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, इसी गीत को प्रेरणा मानकर न्यू इंडिया विकास के पथ पर बढ़ा चला जा रहा है। नेताजी द्वारा भारतीय भूमि पर पहली बार तिरंगा फहराए जाने के 75वें वार्षिकोत्सव के अवसर पर 3 कमेमोरेटिव डाक टिकटों का विमोचन करने के लिए हमारा अनुरोध है माननीय प्रधानमंत्री जी से। माननीय श्री मनोज सिन्हा जी से हम आग्रह करते हैं कि ये एल्बम माननीय प्रधानमंत्री जी को प्रदान करें। फर्स्ट डे कवर तथा ब्रोशर भी रिलीज किए जा रहे हैं। ये डाक टिकटें 12, 22 और 41 रुपये यानी कुल 75 रुपये की हैं तथा ये फर्स्ट डे कवर तथा ब्रोशर सेलुलर जेल तथा राष्ट्रनायक नेताजी द्वारा तिरंगा फहराए जाने से प्रेरित है। माननीय अब कृपया 75 रुपये के सिक्के का भी विमोचन करें। माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर माननीय प्रधानमंत्री जी को ये सिक्का प्रदान करेंगे। इस सिक्के में भी अमर बलिदान का प्रतीक सेलुलर जेल तथा नेताजी द्वारा तिरंगा फहराए जाने को अंकित किया गया है। माननीय अब हमारा आपसे विनम्र आग्रह है कि कृपया स्टार्टअप पॉलिसी बुक का भी विमोचन अपने कर कमलों द्वारा करें। माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय ये बुक प्रदान करेंगे माननीय प्रधानमंत्री जी को। इस धरती का युवा संकल्प, देश प्रेम तथा नई ऊर्जा से भरा हुआ है। यहाँ के युवाओं के लिए ऐसा इकोसिस्टम बनाया जाएगा ताकि उनके लिए नए नए रास्ते खुले और उनकी नई नई मंजिल उनके कदमों को चूमे। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी आपका।
याद है भारतवासियों, आजाद हिंद फौज का वो तराना, शुभ सुख चैन की बरखा बरसे भारत भाग है जागा, शुभ सुख चैन की बरखा बरसे भारत भाग है जागा, सूरज बनकर जग पर चमके भारत नाम सुभागा। 17 अगस्त 1945 को नेताजी ने भारतीयों से कहा था कि भारत के भाग्य में अपना विश्वास कभी न खोएं। माननीय प्रधानमंत्री जी, भारत भाग्य को उभरता सूरज बना रहे हैं, भारत भविष्य को संवार रहे हैं, भारत के वर्तमान को निखार रहे हैं और नहीं भूल रहे हैं उन बलिदानियों के देश पर मर मिटने के जज्बे को, जिनकी वजह से आज हम विदेशियों की गुलामी से मुक्त खुली हवा में सांस ले रहे हैं। हमारा विनम्र अनुरोध है माननीय प्रधानमंत्री जी से कि कृपया हम सबको प्रेरणा दें। भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। आप सबसे पहले मेरा आग्रह है कि आज ही के दिन नेताजी यहां आए थे, उनका स्मरण करते हुए अपना मोबाइल फोन बाहर निकालिए, सभी अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू कीजिए और एक साथ सबके मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू कीजिए और नेताजी को सम्मान दीजिए। हरेक के मोबाइल के मेरे साथ बोलिए, नेताजी जिंदाबाद, नेताजी जिंदाबाद, नेताजी जिंदाबाद, सुभाष बाबू जिंदाबाद, सुभाष बाबू जिंदाबाद, सुभाष बाबू जिंदाबाद, वंदे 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 वंदे। बहुत बहुत धन्यवाद। मंच पर विराजमान अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर एडमिरल डीके जोशी जी, मंत्री परिषद के मेरे सहयोगी श्रीमान मनोज सिन्हा जी, संसद में मेरे साथी श्रीमान विष्णुपद रे जी, पोर्ट ब्लेयर म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन बहन अनसुया देवी जी, होम मिनिस्ट्री एडवाइजरी कमेटी के सदस्य श्रीमान विशाल जौली जी, अन्य उपस्थित महानुभाव, आज विशेष रूप से पधारे हुए सुभाष बाबू के परिवारजन और विशाल संख्या में पधारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों, आजादी के लिए अपना जीवन दांव पर लगाने वाले असंख्य देशभक्तों के त्याग और पराक्रम से पवित्र हुई इस भूमि को मैं शत शत नमन करता हूं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह भारत के प्राकृतिक सौंदर्य का प्रतीक तो है ही, भारतवासियों के लिए ये तीर्थ समान है। इस भूमि की महानता भूगोल के साथ ही इसके अतीत को उजागर करने वाले स्वर्णिम इतिहास में है। ये द्वीप समूह
हमारी आजादी के आंदोलन का, आजादी के लिए एक एक भारतीय के शौर्य का, संकल्प का प्रतीक है। साथियों, देश के इतिहास, वर्तमान और भविष्य के लिए महत्वपूर्ण ये द्वीप समूह सशक्त बने, देश की विकास गाथा का अहम हिस्सा बने, इसके लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है। इसी सोच को जमीन पर उतारते हुए आज अंडमान के कोने कोने को सुविधाओं से जोड़ने वाली सैकड़ों करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया गया है। ये प्रोजेक्ट शिक्षा, स्वास्थ्य, कनेक्टिविटी, टूरिज्म और उद्योग रोजगार से जुड़े हैं। इन सभी विकास परियोजनाओं के लिए आप सब मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, देश की आजादी के संकल्प से जुड़े दो महत्वपूर्ण स्मारकों का दर्शन करने का मुझे सौभाग्य मिला है। पहले मैं सेल्यूलर जेल गया था और उसके बाद उस जगह पर गया जहां 75 वर्ष पहले नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने देश की आजादी का उद्घोष करते हुए झंडा फहराया था। साथियों, सेल्यूलर जेल के कैंपस में प्रवेश करते ही एक अलग ही एहसास मन मस्तिष्क में भर जाता है। वो लोग न जाने किस मिट्टी के बने थे जिन्होंने तब हंसते हंसते यातनाएं झेली थी। सेल्यूलर जेल के कैंपस में चलते हुए ऐसा अनुभव होता है कि भारत मां के वीर सपूत समंदर की लहरों पर अपने खून पसीने से भारत मां की जय लिख रहे हैं। वे पल पल, तिल तिल अपने आप को जला रहे हैं, अपनी जिंदगी जला रहे हैं ताकि आजादी की रोशनी प्रकट हो। वीर सावरकर को लेकर जितनी भी बातें सुनी और पढ़ी है, वो एक एक घटना दृश्य बनकर जीवंत हो जाती है। वो कोठरियां जहां वीर सावरकर, बाबा भान सिंह, महावीर सिंह, इंदुभूषण रॉय जैसे सैकड़ों हजारों महान क्रांति वीरों को यातनाएं दी गई, जहां पर उन्होंने इतने वर्ष बिताए, वो व्यक्तिगत रूप से हम सबके लिए किसी मंदिर से कम नहीं है। बारिंद्र कुमार घोष, उल्लासकर दत्त, पृथ्वी सिंह आजाद, त्रैलोक्यनाथ चक्रवर्ती,
भाई परमानंद, ऐसे अनेक आजादी के नायकों ने सेल्यूलर जेल के चप्पे चप्पे को गौरवान्वित किया है। आजादी के इन गुमनाम नायकों को ये कृतज्ञ राष्ट्र कभी भूल नहीं सकता। मेरे साथ बोलिए, शहीदों, शहीदों अमर रहो, शहीदों, शहीदों, शहीदों। साथियों, जब आजादी के नायकों की बात आती है तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का नाम हमें गौरव से भर देता है, नई ऊर्जा से भर देता है। आजाद हिंद सरकार के पहले प्रधानमंत्री सुभाष बाबू ने अंडमान की इस धरती को भारत की आजादी की संकल्प भूमि बनाया था। नेताजी के आह्वान पर अंडमान के अनेक वीरों ने देश की आजादी के लिए खुद को समर्पित कर दिया था, जिसके बाद आजाद हिंद फौज ने यहां आजादी का तिरंगा फहराया था। 30 दिसंबर 1943 की उस ऐतिहासिक घटना को आज 75 वर्ष पूरे हो गए हैं। आज उसी की याद में यहां 150 फीट ऊंचा ध्वज फहराकर हमने अपने इस दिन को देशवासियों की चिर स्मृति में अंकित करने का एक नम्र प्रयास किया है। सौभाग्य से कुछ महीने पहले ही मुझे लाल किले पर भी ऐसा ही अवसर मिला था। तब आजाद हिंद सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए थे। भाइयों और बहनों, इतिहास के इस गौरवमय पल की स्मृति में सिक्का और पोस्टल स्टैंप भी जारी किए गए हैं। इतना ही नहीं, नेताजी समेत आजादी के नायकों की स्मृति अंडमान के कोने कोने में अमिट रहे। पूरा देश यहां से प्रेरणा लेता रहे, इसके लिए एक महत्वपूर्ण फैसला सरकार ने लिया है। इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो एक नोटिफिकेशन किया जा रहा है, और मैं अब आप सबके सामने बड़े गर्व के साथ उस घोषणा को करने जा रहा हूं। अब से रॉस द्वीप को नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप से जाना जाएगा। नील द्वीप को शहीद द्वीप से जाना जाएगा। और हैवलॉक द्वीप को स्वराज द्वीप के नाम से जाना जाएगा। भाइयों और बहनों, नेताजी ने स्वयं भारत भूमि के इस द्वीप समूह पर झंडा फहराकर इसे ब्रिटिश शासन से मुक्त घोषित किया था।
इसी दिन उन्होंने भारतीयों की एक बड़ी जनसभा को इसी ग्राउंड में संबोधित किया था, जो अब नेताजी स्टेडियम बन गया है। तब उन्होंने कहा था कि इस इलाके पर अधिकार के साथ ही अंतरिम सरकार की राष्ट्रीय अस्मिता अब सत्यता और वास्तविकता का चोला ओढ़ चुकी है। इस वचन के 4 वर्ष बाद ही मां भारती दास्ता की बेड़ियों से मुक्त हो गई। साथियों, गुलामी के लंबे कालखंड में अगर भारत की एकता को लेकर कोई शक और संदेह पैदा हुआ है तो वो सिर्फ मानसिकता का प्रश्न है, संस्कारों का नहीं। सुभाष बाबू का भी ये मानना था कि हम सभी प्राचीन काल से ही एक हैं। हां, गुलामी के समय में इस एकता को छिन्न भिन्न करने का प्रयास जरूर हुआ है। नेताजी का ये दृढ़ विश्वास था कि एक राष्ट्र के रूप में अपनी पहचान पर बल देकर उस मानसिकता को भी बदला जा सकता है। आज मुझे प्रसन्नता है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के मार्ग पर चलते हुए हम सभी नेताजी की भावनाओं के अनुरूप आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। साथियों, कई बार कुछ लोग जाने अनजाने में चर्चा के दौरान मेनलैंड और आइलैंड की बात करते हैं, हमारी जुबान पे चढ़ गया है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरे लिए समूचा भारत, यहां का कण कण, जर्रा जर्रा मेनलैंड है। पोर्ट ब्लेयर उतना ही मेनलैंड है जितना दिल्ली, मुंबई और चेन्नई है। यही कारण है कि हमारी सरकार उन क्षेत्रों में कनेक्टिविटी पर बल दे रही है जो किसी भी वजह से पीछे रह गए थे। देश के फिजिकल और इमोशनल इंटीग्रेशन को और मजबूत करने का हमारा निश्चय अटल है। भाइयों और बहनों, इंटीग्रेशन की ये भावना तब और मजबूत हो जाती है जब हम इतिहास के अपने नायकों को स्मरण रखते हैं। मैं बार बार ये कहता रहा हूं कि जो देश अपने वास्तविक नायकों, अपने इतिहास को, अपने सम्मान को नहीं सहज पाता है वो कभी भी तरक्की नहीं कर सकता है। जो देश अपने इतिहास, विरासत को जितना संभाल लेता है उसका विकास उतना ही सशक्त होता है। केंद्र सरकार बीते 4.5 वर्षों से अपने वैभवशाली इतिहास के हर छोटे से छोटे हिस्से को
उभारने का प्रयास कर रही है, उसे देशवासियों के सामने प्रेरणा के तौर पर रखने में जुटी है, क्योंकि इतिहास घटना है तो इतिहास गहना भी है। इतिहास बीता हुआ कल है तो इतिहास आने वाले कल का एहसास भी है। इतिहास पुरुषार्थ पराक्रम पीड़ा को संजोए है तो इतिहास पुरुषार्थ पराक्रम की प्रेरणा भी है। इतिहास हमारे प्रयत्नों का पारखी है तो इतिहास हमारे परिश्रम का प्रतिबिंब भी है। इतिहास हमें सतर्क करता है तो इतिहास हमें सजग रहना भी सिखाता है। इतिहास समय से बंधा हुआ है तो इतिहास नए संकल्प की ऊर्जा भी है। इतिहास हमें नई उम्मीदों नए सपनों को देखने का हौसला देता है तो इतिहास हमें भविष्य के लिए खुद को समर्पित करने का साहस भी देता है। साथियों, इसी सोच के साथ सरकार ने कई वर्षों से लटके पुलिस मेमोरियल के सपने को साकार किया। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के पंच तीर्थों का निर्माण किया। राष्ट्रीय एकता और किसान आंदोलन के प्रणेता सरदार वल्लभ भाई पटेल को सम्मान देने के लिए दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी आज देश को गौरवान्वित कर रही है। ये तमाम स्मारक सिर्फ इतिहास को संजोने की क्रिया नहीं बल्कि देश को एक करने वाले अपने सच्चे और वीर सपूतों को हमारा नमन भी है। इतना ही नहीं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस और सरदार पटेल के नाम पर हमने राष्ट्रीय पुरस्कारों की घोषणा भी की है। आज मैं यहां पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस डीम्ड यूनिवर्सिटी की भी घोषणा कर रहा हूं। भाई और बहनों, इन तमाम राष्ट्र पुरुषों की प्रेरणा से जिस नए भारत के निर्माण का बीड़ा हम सभी ने उठाया है उसके स्वभाव में मूल तत्व विकास है। विकास हमारे संसाधनों का भी और हमारी संस्कृति का भी हो ये सुनिश्चित किया जा रहा है। देश के कोने कोने का, देश के जन जन का विकास यानी सबका साथ सबका विकास। जब हम संसाधनों के विकास की बात करते हैं तो औद्योगिक विकास भी उसका एक महत्वपूर्ण पहलू है। सरकार यहां की परिस्थितियां, यहां के पर्यावरण के अनुकूल उद्योगों के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। सोलर पावर हो, एलएनजी से बिजली बनाना हो, इलेक्ट्रिक कार हो, यहां की ट्रैफिक व्यवस्था का हिस्सा बनाना हो, ये सारी कोशिशें विकास और पर्यावरण में संतुलन बनाने के लिए की जा रही है। साथियों, इस क्षेत्र के औद्योगिक विकास के लिए भी सरकार ने एक बड़ी योजना बनाई है जिसका ऐलान भी आप सबके बीच आज मैं यहां करने जा रहा हूं, इस ऐतिहासिक पल पर करने जा रहा हूं। इस योजना का नाम है लक्षद्वीप एंड अंडमान एंड निकोबार आइलैंड इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट स्कीम। इसके तहत यहां जो भी उद्यमी इको फ्रेंडली उद्योग लगाएंगे
उनको सरकार मदद देगी, रियायतें देगी। इस योजना से यहां अनेक उद्योग आने वाले समय में लगेंगे, जिससे यहां के युवाओं को रोजगार मिलेगा। इस योजना से टूरिज्म, फूड प्रोसेसिंग और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से जुड़े सैकड़ों उद्यमों को लाभ मिलेगा। आज यहां स्टार्टअप्स के लिए भी एक पॉलिसी बुक का विमोचन किया गया है। इन तमाम प्रयासों से यहां के युवा साथियों को लाभ होना तय है। यहां की पहचान को, यहां की संस्कृति को संरक्षित रखते हुए पर्यटन को भी विकसित करने की कोशिश हो रही है। आज पर्यटन से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर अनेक बड़ी योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया गया है। हैवलॉक पोर्ट पर बनने वाला पैसेंजर टर्मिनल हो, और फिर याट मरीना का विस्तारीकरण, इससे हाई एंड टूरिज्म के क्षेत्र में संभावनाएं बढ़ेगी। यहां 20 याट की जगह 100 यार्ड तक खड़े किए जा सके, इसके लिए योजना पर काम चल रहा है। साथियों, औद्योगिक और टूरिज्म का विकास तब होता है जब कनेक्टिविटी अच्छी होती है। यहां की कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए इस वर्ष 4 जहाज यहां के परिवहन बेड़े में आ चुके हैं। इसके अलावा 4 जहाजों को मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत कोची शिपयार्ड में तेजी से बनाया जा रहा है। हमारी कोशिश है कि द्वीप समूह ज्यादा से ज्यादा आत्मनिर्भर बन सके। यहां के बड़े जहाजों का रखरखाव अभी देश के दूसरे हिस्सों में होता है। अब पोर्ट ब्लेयर के डॉकयार्ड को विस्तार दिया जा रहा है। साथियों, मुझे बताया गया कि चाथम से बैंबू फ्लैट जाने में काफी समय लगता था। अब वहां एक पुल बनाने को मंजूरी दे दी गई है। आज जो स्थानीय प्रतिनिधियों के साथ मेरी बैठक हुई है, उनमें सड़कों से जुड़ा एक विषय उठाया गया था। मुझे बताया गया कि यहां के रूरल इलाकों में सड़कों को रिपेयर और मेंटेनेंस की समस्या है। मेरा लेफ्टिनेंट गवर्नर जी से आग्रह रहेगा कि सड़कों की स्थिति की समीक्षा की जाए और केंद्र सरकार को 2 हफ्ते के भीतर रिपोर्ट भेजी जाएगी, और रिपोर्ट के अध्ययन के बाद केंद्र सरकार हर संभव मदद करेगी। इसके अलावा एयर कनेक्टिविटी को और सशक्त करने के लिए वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक नई इंटीग्रेटेड टर्मिनल बिल्डिंग बन रही है। ये बिल्डिंग बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। चेन्नई और कलकत्ता से पोर्ट ब्लेयर की चार्टर फ्लाइट सब्सिडाइज किराए पर आप सभी को उपलब्ध कराई जा रही है। साथियों, वॉटरवे, एयरवे और रोडवे के साथ साथ हाईवे भी आज की बहुत बड़ी जरूरत है। फोन और इंटरनेट कनेक्टिविटी को भी बेहतर किया जा रहा है। चेन्नई से आ रही अंडरसी ऑप्टिक फाइबर केबल से अब पोर्ट ब्लेयर में उतना ही अच्छा इंटरनेट चलेगा जितना कि दिल्ली या चेन्नई में चलता है। इतना ही नहीं,
स्वान यानी स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क वो भी आज से शुरू किया गया है। इसके तहत पहले फेज में यहां के जो बड़े द्वीप हैं, जहां रिहाइश है, वहां के 12 लोकेशंस को जोड़ा जा रहा है। इससे जिला और ब्लॉक स्तर के सभी सरकारी दफ्तरों को हाई स्पीड इंटरनेट की सुविधा मिलेगी, जिससे सरकार की सेवाओं की ऑनलाइन डिलीवरी में आसानी होगी। एक प्रकार से अंडमान और निकोबार सहित तमाम द्वीपों में डिजिटल इंडिया की मजबूती को सुनिश्चित करेगी। साथियों, उद्योगों और टूरिज्म के अलावा अपने पुराने व्यवसायों से भी युवाओं को रोजगार मिले, इसके लिए 19 फिश लैंडिंग सेंटर बनाए जा रहे हैं। 9 पूरे हो चुके हैं और बाकी 10 पर तेजी से काम चल रहा है। इसके साथ ही कृषि, मछली पालन और पशुपालन को प्रगति देने के लिए 200 करोड़ की मदद की जा रही है। भाइयों और बहनों, यहां बिजली, पीने का पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए भी आज अहम प्रोजेक्ट का शिलान्यास और लोकार्पण किया गया है। अगले 20 साल के लिए पोर्ट ब्लेयर और आसपास के इलाकों को पानी की समस्या ना हो, इसके लिए धानीकारी बांध की ऊंचाई बढ़ाई जा रही है। जहां तक बिजली की बात है, तो बीते 6 महीने में ही यहां 7 मेगावाट के सोलर पावर प्लांट्स को मंजूरी दी जा चुकी है। इसके अलावा आज जिस एलएनजी पावर प्लांट का शिलान्यास किया गया है, उससे अगले 25 वर्षों तक यहां बिजली की जरूरतों को पूरी करने में मदद मिलेगी। साथियों, वेस्ट टू एनर्जी की दिशा में भी पोर्ट ब्लेयर अहम भूमिका निभा रहा है। जो नया प्लाज्मा गैस प्लांट यहां बनेगा, उससे पीने के साफ पानी के साथ साथ क्लीन एनर्जी और ग्रीन फ्यूल की आपको उपलब्ध होगा। भाइयों और बहनों, स्वच्छता को लेकर भी आपका संकल्प प्रशंसनीय है और इसके लिए मैं नागरिकों को बधाई देता हूं। मुझे बहुत खुशी है कि यहां के लोगों ने पूरे द्वीप समूह को खुले में शौच से मुक्त घोषित किया है। स्वच्छता से यहां का सौंदर्य तो निखर रहा है, वहीं स्वास्थ्य भी बेहतर हो रहा है। भाइयों और बहनों, देशवासियों के स्वास्थ्य को हमारी सरकार बहुत अधिक प्राथमिकता दे रही है। इसका लाभ आप सभी को भी मिल रहा है। 2 वर्ष पहले पोर्ट ब्लेयर में अंडमान एंड निकोबार आइलैंड इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस शुरू किया गया था। सरकार की योजना अंडमान निकोबार आइलैंड स्कीम फॉर हेल्थ इंश्योरेंस के तहत 2500 से ज्यादा गरीब और सेवानिवृत्त लोगों ने अपना इलाज कराया है। वहीं आयुष्मान भारत योजना के तहत यहां के भी अनेक गरीब परिवारों को लाभ मिल रहा है। देश भर के बड़े बड़े अस्पतालों में गंभीर बीमारी की स्थिति 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज यहां भी सुनिश्चित हो रहा है। साथियों, यहां की स्वास्थ्य सेवाओं को विस्तार देते हुए 2 PHC और CHC को अपग्रेड कर जिला अस्पताल बनाया जा रहा है। इसके अलावा
एक आयुष अस्पताल का भी आज शिलान्यास किया गया है। इन सुविधाओं के बन जाने के बाद आपको इलाज के लिए दूर दूर तक नहीं जाना पड़ेगा। भाइयों और बहनों, दवाई के साथ साथ पढ़ाई पर भी सरकार का फोकस है। चार वर्ष पहले यहां नया डिग्री कॉलेज खोला गया था और साल 2016 में लॉ कॉलेज भी शुरू हो गया। अब आपको नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम से नेताजी सुभाष चंद्र डीम्ड यूनिवर्सिटी की सुविधा भी मिल चुकी है। दिगलीपुर में पॉलिटेक्निकल कॉलेज की शुरुआत की गई है और थोड़ी देर पहले निकोबार में आईटीआई को भी मैं आप सभी के लिए समर्पित करके आया हूं। भाइयों और बहनों, पूरे देश में विकास की पंचधारा, बच्चों की पढ़ाई, युवा को कमाई, बुजुर्गों को दवाई, किसानों को सिंचाई और जन जन की सुनवाई, ये सुनिश्चित करने के लिए सरकार निरंतर ईमानदार प्रयास कर रही है। आज जितनी भी योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास यहां हुआ है, ये सभी इसी सोच से जुड़ी हुई है। इसके साथ साथ हमारे शौर्य और बलिदान से भरे गौरवपूर्ण इतिहास, हमारी संस्कृति, हमारे नायकों का सम्मान हो, इसके लिए भी हम संकल्पबद्ध हैं। एक बार फिर इस ऐतिहासिक अवसर के लिए जीवन आसान बनाने वाली सभी परियोजनाओं के लिए आप सब मेरे प्यारे भाइयों बहनों को हृदयपूर्वक बहुत बहुत बधाई देता हूं। दो हजार 2018 का कल आखिरी दिन है, परसों 2019 का नया साल प्रारंभ हो रहा है। आप सभी अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप वासियों को पूरे देश के लिए नया उत्साह, नया जोश, नई ऊर्जा और नए उत्तम स्वास्थ्य लेकर आए, इसी मंगल कामना के साथ आप सबसे फिर से आग्रह करता हूं, एक बार मोबाइल फोन बाहर निकालिए, अपनी फ्लैशलाइट चालू कीजिए। सबके मोबाइल फोन बाहर हो, आपकी फ्लैशलाइट बाहर हो और मेरे साथ पूरी ताकत से बोलना है, सुभाष बाबू ने स्वराज की नींव जहां रखी, 75 साल के इस पर्व पर सुराज की मजबूत यात्रा हम प्रारंभ करने का संकल्प लेकर के चल रहे, तब आप सबसे आपके मोबाइल की फ्लैशलाइट चालू करके मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए, वंदे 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 वंदे। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी। इतिहास के अमूल्य पन्नों को विकास की गर्व गाथा से जोड़ने के लिए इस धरती को विकास की गर्व। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कंक्लूडिंग द प्रोग्राम फॉर तिरंगा एट 75, अ यूनिक सेलिब्रेशन कंप्लीट विद रेवरेंस, रिस्पेक्ट एंड रीडेडिकेशन। एंड इट इज थ्रू सैक्रिफाइस दैट बर्थ हैपेंस, इट इज थ्रू करेज दैट सक्सेस अनफोल्ड्स, एंड इट इज थ्रू रिमेंबरेंस दैट वी शेयर क्रेडिट। जीवन इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाता है अगर उसे औरों के लिए असाधारण रूप से और साहस के साथ जिया जाए। अंडमान निकोबार की भूमि से यह संदेश लगातार देशवासियों को मिलता रहा है।
जब भी आज़ादी की पहली लड़ाई की बात हो तो उन वीरों को याद रखें जो यहाँ आए, सजा काटी और अपना जीवन तक दे दिया। उसके बाद भारत माँ के सपूतों की एक लंबी श्रृंखला है जिनके त्याग और बलिदान से